तो जैसा कि आप वीडियो देख रहे हैं हमारे शॉर्ट वगैरह के, गियर की बता दी आपको एमआरपी, ये वाला गियर की, थर्ड गियर की आपको बताना, आपको नाल की ना। उससे पहले बात करते हैं अपन इसकी। ये होता है अपना पिनियन गियर। पिनियन गियर रखते हैं, ये देख लो, ये पिनियन गियर अपना देख लो 290 रुपये की एमआरपी आती। ये किस काम में आता है बताएंगे आपको हम। जब भी हम चलाते हैं अपनी बाइक तो खों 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 ऐसा इंजन का निकलता है नॉइज़। फर्स्ट गियर, थर्ड गियर, फोर्थ में जितने भी जो सा गियर लगाए अपन, खों ऐसी आवाज़ आती है। जब भी आपको ऐसी आवाज़ आए तो आपको खोलना है इसका क्लच चैम्बर। इसका फुल वीडियो हम अपलोड करेंगे, आपको मिल जाएगा। आप लोग चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ये होता है प्राइमर गियर, 290 रुपये का। ये आप डाल दोगे तो आपका जो इंजन नॉइस हैगा पूरा ख़त्म हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, फुल वीडियो मिल जाएगा। आप हमारे चैनल को कर लो सब्सक्राइब। ठीक है दोस्तों।